जल्दी और सुविधाओं के लिए लोग ट्रेन से सफर करना पसंद करते हैं। अब आपके मन में ये ख्याल आता होगा, आखिर दुनिया का सबसे तेज चलने वाली ट्रेन कौन सी है? सबसे तेज चलने वाली ट्रेन का नाम अक्सर बुलेट ट्रेन बताई जाती है, लेकिन चीन एक नई ट्रेन बनाई है जो बुलेट ट्रेन से भी तेज दौड़ती है। इस ट्रेन का नाम मैगलेव है। जब ये ट्रेन चलती है तो ऐसा लगता है जैसे गोली की रफ्तार से भाग रही है। इसके चलने के दौरान आप इसके डिब्बों को भी नहीं गिन पाएंगे। ये ट्रेन 600 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ती है। इससे पहले दुनिया की सबसे तेज भागने वाली बुलेट की स्पीड 430 किलोमीटर थी। ये मैग्नेटिक लेविटेशन तकनीक से चलती है।